शादी में 2 दिन क्या रहे, मेरी तो थकान ही उतरने का नाम नहीं ले रही। आज सुबह मैं उठ नहीं पाई और विराज को जाना था एकेडमी, तो हस्बैंड ने उसे उठाया और रेडी भी किया और फिर एकेडमी छोड़कर भी आए और मैं सोती ही रही। उसके बाद आते ही उन्होंने मुझे उठाया और गर्म पानी दिया। फिर पूछा कि तबीयत खराब है क्या? मैंने कहा नहीं, सब ठीक है, पर नींद ही आ रही है। और आज हमारे घर में 2 नए फैमिली मेंबर भी आए। उसके बाद मैंने साफ-सफाई की क्योंकि आंटी भी नहीं आ रही हैं, पता नहीं कब आएँगी। आरव गर्म पानी पीकर नीचे खेलने चला गया, उसके फ्रेंड्स आ गए थे बुलाने। फिर विराज और मैंने नहा धोकर पूजा करी और उसके बाद विराज ने बनाया ये प्लेन। पता नहीं उड़ेगा ये नहीं, ये बाद में पता चलेगा। फिर मैंने फटाफट से ब्रेकफास्ट बना दिया। इन दोनों के लिए बनाए थे आज मैंने मसाला पराठा और अपने और हस्बैंड के लिए बनाई थी ये स्वीट पोटैटो चाट। आज के लिए इतना ही, बाय बाय।